सो दोस्तों, क्या आपके व्हाट्सएप में साउंड नोटिफिकेशन शो यानी कि आवाज़ नहीं आ रही है, यानी कि नोटिफिकेशन आता है तो उसकी साउंड नहीं आ रही है। तो आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। यानी कि कोई भी आपको मैसेज भेजता है या वीडियो बजता है तो उसके बाद उसमें यहाँ पर साउंड जो आता है नोटिफिकेशन का वो शो नहीं कर रहा है, या फिर दोस्तों किसी से चैट कर रहे हैं तो दोस्तों वहाँ पर नोटिफिकेशन में जो साउंड आता है वो नहीं शो कर रहा है। तो आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे आइए जानते हैं इसके बारे में। जानने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके घंटी कॉल पर प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पर अपने व्हाट्सएप को ओपन करिएगा और यहाँ पर आपको 3 डॉट के ऑप्शन चले जाना है और यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद उसमें यहाँ पर आप देखना है एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर नोटिफिकेशन, तो इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर कन्वर्सन टोन्स प्लस साउंड फॉर इनकमिंग एंड आउटगोइंग मैसेज, यहाँ पर इसको भी यहाँ पर ऑन कर देना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आपकी कोई भी इनकमिंग कॉल आती है या फिर आउटगोइंग आती है तो उसके लिए भी यहाँ पर नोटिफिकेशन है। ठीक है, अब उसके बाद उसमें यहाँ पर नोटिफिकेशन टोन मैसेज पर कोई भी जैसे कोई भी मैसेज सेंड करता है तो उसके बाद उसको जो आपका नोटिफिकेशन जो टोन बजता है वो यहाँ पर, जैसे कि मान लीजिए कि ये देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पर नोटिफिकेशन है साउंड है जिनको आप यहाँ पर लगा सकते हैं, देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप लगा सकते हैं नोटिफिकेशन। अगर आपको प्रॉब्लम्स आ रही है यहाँ पर तो यहाँ पर आपका नोन पर होगा, इसीलिए दोस्तों यहाँ पर आपका साउंड जो नोटिफिकेशन पर नहीं आता है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर वाइब्रेट भी लगा सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं डिफ़ॉल्ट है, चाहे तो दोस्तों यहाँ पर लॉन्ग या कर सकते हैं वाइब्रेट भी लगा सकते हैं, कोई भी मैसेज आएगा तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप लगा सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर रिएक्ट नोटिफिकेशन, यानी कि आप कोई किसी को रिएक्ट करते हैं, यानी कि कोई भी इमोजी सेंड करते हैं तो रिएक्ट करते हैं तो वहाँ पर साउंड आता है, तो ये भी नोटिफिकेशन यहाँ पर आप ऑन कर सकते हैं। तो ग्रुप के लिए दोस्तों यहाँ पर ये दिया गया है, ग्रुप के लिए दोस्तों यहाँ पर आप रिंगटोन चेंज कर सकते हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर कोई भी ग्रुप में आता है तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो अपने हिसाब से कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस चीज़ को यहाँ पर आप अलाउ कर देते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो नोटिफिकेशन आएगा। अगर यहाँ से भी आपका अलाउ है फिर भी दोस्तों यहाँ पर नहीं बज रहा है तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको अपने व्हाट्सएप के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है, आई बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा नोटिफिकेशन का, इस पर भी क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये साइलेंट नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखेगा तो इसको यहाँ से ऑन कर दीजिएगा। ठीक है, कर देने के बाद उसमें यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन प्रॉपर तरीके से आएगा और साउंड भी बजेगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं।